हाय एवरीवन, आज की इस वीडियो में मैं आपको उन 4 कप सिरप के बारे में बताऊंगी जिनके इस्तेमाल से मौत तक हो जा रही है। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे उन 4 कप सिरप के बारे में जिनको लेके WHO ने अलर्ट किया है। अब बात कर लेते हैं उन 4 कप सिरप की जिनके ऊपर बैन लगा दिया गया है। ये चारों कप सिरप मेडन फार्मास्यूटिकल कंपनी द्वारा बनाए जाते हैं। ये चारों घटिया दवाएं हरियाणा में तैयार की जाती हैं। WHO की ओर से गाम्बिया में हुई 66 बच्चों की मौत के बाद इन कफ और कोल्ड सिरप को लेके सावधान किए जाने के बाद CDSO ने यानी कि सेंट्रल ड्रग ऑर्गेनाइजेशन ने भी इस मामले की जांच शुरू कर दी है। CDSO भारत में दवाइयों को स्वीकृति देने वाला एक मात्र सर्वोच्च अधिकार है उसे। अब बात कर लेते हैं उन कफ सिरप की जिनके ऊपर बैन लगा दिया गया है। नंबर 1 है प्रोमिथाजिन ओरल सोल्यूशन, दूसरा है क्रोफेक्स मलिन बेबी कप सिरप, तीसरा है मैकॉफ कप सिरप और चौथा है मैग्रिपेन कोल्ड टाइम कप सिरप। WHO की ओर से इन चारों कप सिरप में से प्रत्येक कप सिरप का जो लैब में टेस्ट हुआ तो उनमें ये पता चला कि कप सिरप में डाइथिलीन ग्लाइकोल और इथिलीन ग्लाइकोल केमिकल की मात्रा इतनी ज़्यादा है कि उनके इस्तेमाल से बच्चों में गुर्दे का बुरी तरीके से क्षतिग्रस्त होना और इतना ही नहीं, उनके इस्तेमाल से बच्चों की जान भी जा सकती है। ये कप सिरप जो है समान सर्दी जुखाम और बुखार खांसी में बच्चों को दिए जाते हैं। हालांकि CDSO ने ये क्लियर नहीं किया है कि गाम्बिया में हुई 66 बच्चों की जो मौत की बात WHO कर रहा है वो इन कप सिरप के इस्तेमाल से हुई है या नहीं हुई है। फिर भी बात कर लें अगर एथिलीन ग्लाइकोल और डाइथिलीन ग्लाइकोल की, तो इन केमिकल्स का ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल करने से क्या क्या दिक्कतें हो सकती हैं, जैसे कि सिर दर्द, पेट दर्द, डायरिया, पेशाब करने में परेशानी, इसके अलावा गुर्दे का बुरी तरीके से क्षतिग्रस्त होना। तो डाइथिलीन ग्लाइकोल और एथिलीन ग्लाइकोल की ज़्यादा मात्रा बड़ों के लिए तो हानिकारक है ही, ख़ास तौर पे बच्चों में इनका ज़्यादा इस्तेमाल करने से बच्चों में ज़्यादा हानिकारक है। वीडियो अगर पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अगर आप ये वीडियो मेरे फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे फेसबुक पेज को फॉलो कर लीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा।